टेक्नो एवी विपुल और अशोक के साथ। तो आज हम स्मार्ट वॉच अनबॉक्स करने वाले जो आपके सबके बजट में आ जाएगी। तो फिर ये देखिए, ये मैंने eBay पे से ख़रीदा है। मैं आपको ख़रीदनी रहेगी तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अमेज़ॉन पे और भी सस्ती मिलेगी, इसलिए मैं आपको अमेज़ॉन का सजेस्ट करता हूँ। eBay पे मुझे महंगी पड़ी है थोड़ी, इसलिए चलिए अभी इसको देखते हैं। एकदम न्यू पैक पीस है, ये देखिए। तो अभी इसको पहले कट करते हैं। ये देखिए, देखिए आपके सामने मैंने अभी इसको खोला है। तो ये आया है स्मार्ट वॉच का बॉक्स, ये देखिए। और अंदर क्या है, हाँ ये है डिटेल्स, ये सारे, ये अपने काम का नहीं है, ये भी अभी जाने दो इधर। तो ये देखिए, ये बॉक्स है, इसका काफ़ी अच्छा लुक दिया गया है। इधर इसका काफ़ी अच्छा लुक दिया गया है। देखिए, ये एकदम सैमसंग गियर जैसा दिया गया है इसे। तो फिर ये हमें ऐसा फील लगता है कि बहुत ही महंगी वॉच रहेगी पर। और इसका डिज़ाइनिंग भी देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये वॉच है एकदम एग्जैक्ट गियर जैसी दिखती है। और इसका बॉक्स एकदम एग्जैक्ट गियर जैसा दिया है। यहाँ से इसका फिनिश देखिए, ये ऐसा है। अभी इसे वॉच पे वो सब देखते हैं, चलिए। तो ये देखिए, ये वॉच है, ये ऐसी है। इसे हम साइड में रखते हैं। ये इसका सपोर्ट है, कार्डबोर्ड। ये इसका चार्जर है, ये इसकी केबल है, थोड़ी पुरानी दी गई है, चलता है फिर भी, चलो। और इसमें ये एक गाइड मिला है, इसमें ये सब कुछ दिया गया है। ये देखिए, बहुत लंबा गाइड है। ये देखिए, इसमें ये सब कुछ कैसे होता है। ये मैं आपको सजेस्ट करता हूँ ये वॉच खरीदना, क्योंकि ये बहुत ही सस्ती है और अच्छी भी है। मैंने पहले एक वॉच खरीदी थी, ये ऐसी, वो बहुत टाइम तक चली थी, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ ये खरीदिए। तो ये देखिए, ये वॉच है। अभी पहले इसको खोलते हैं। इसका ये देखिए, ये भी बहुत अच्छा दिया गया है। इसका बेल्ट एकदम रबर वाला और एकदम अच्छा दिया गया है। यहाँ से इसका ये बैटरी वगैरह सब डालने का रहता है, सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड। यहाँ पर से चार्जिंग का रहता है, ये देखिए। और फिर ये इसको लगाया, ये देखिए, ये इधर इसकी बैटरी लगती है। और बैटरी के नीचे इसका मेमोरी कार्ड और इधर ये सिम कार्ड लगता है। ये मेमोरी कार्ड में निकाल देता हूँ अभी के लिए, ये मुझे साथ में दिया गया है। ये देखिए, ये इसको वापस फिट करते हैं। तो ये देखिए, इसे फिट किया। अभी ये देखिए, अभी इसे चालू करते हैं वॉच को। ये देखिए, इसका काफ़ी अच्छा रिंगटोन भी बजता है चालू करने के बाद। ये देखिए, ये खुल गया। ये इसका होम स्क्रीन है। इधर कॉल लॉग्स है, आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कर, आपको ये इसका होम स्क्रीन है। ये इधर आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट करना पड़ता है इस फ़ोन से, या फिर सिम कार्ड यूज़ कर सकते हैं। वो ब्लूटूथ से कनेक्ट करने का ऐप भी मैं आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर ये कॉल लॉग्स रहते हैं ऐसे, और यहाँ पर ये सब कॉन्टैक्ट्स, ये देखिए। फिर अभी हम मेन्यू में जाते हैं। ये देखिए, ये पहला बार इसमें मैसेजिंग दिया गया है, कॉल लॉग। यहाँ से ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है। BT डायलर है, मतलब आप फ़ोन से इसको कॉल कर सकते हैं। रिमोट नोटिफिकेशंस है, उसमें आप मैसेजेस वगैरह पढ़ सकते हैं। एंटी लॉस्ट है, सेटिंग है। फिर ये यहाँ पर रिमोट कैमरा है, आप आपके फ़ोन में जो कैमरा में देखेंगे वो यहाँ पर देख पाएंगे। ये इधर पीडोमीटर है, आप कितना वॉक करते हो। रिमाइंडर है, ये इसका सर्च बार है, इसका ये बारकोड है जिससे आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर है स्लीप मॉनिटरिंग है। अलार्म है, वो भी बहुत अच्छा रिंगटोन बजता है इसमें भी। फाइंड मी है, आपका फ़ोन कहाँ पर लॉस्ट हो जाता है तो फ़ोन बजता है। कैलेंडर है, इमेज व्यूअर है, गैलरी है, ऑडियो प्लेयर है, BT म्यूज़िक है। फिर साउंड रिकॉर्डिंग भी है, कैमरा भी है इसका खुद का। ये देखिए, यहाँ पर बहुत ही अच्छा, ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ।
ब्राउज़र है। इसमें फेसबुक और व्हाट्सएप भी दिया गया है, वो आप सिम कार्ड लगा के यूज़ कर सकते हैं। ट्विटर भी दिया गया है। तो ये देखिए, अभी हम इसकी सेटिंग की तरफ बढ़ते हैं। सेटिंग कहाँ पर गया? ये देखिए, फ़ोन सेटिंग में टाइम है, डेट है, पावर ऑन ऑफ है, लैंग्वेज भी है। लैंग्वेज में हमें इतनी लैंग्वेजेस मिलती है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। बैकलाइट टाइम सेटिंग है, कितनी देर तक चालू रहना चाहिए बिना टच किए। फ्लाइट मोड भी दिया गया है। एलसीडी बैकलाइट है, जिसको हम वाईफाई भी कर सकते हैं। ये देखिए कितना ब्राइटनेस बढ़ गया। अभी हम इसे बैक लेते हैं। प्रोफाइल जो इसमें अलग अलग प्रोफाइल दिए। जनरल में सब ऑन रहता है, साइलेंट में सब कुछ साइलेंट, मीटिंग में वाइब्रेशन पे रहता है, और आउटडोर में भी वैसे ही कुछ रहता है। सिक्योरिटी सेटिंग्स, इसमें आप पासवर्ड भी लगा सकते हैं खुद का। ये देखिए, फिर ये देखिए कनेक्टिविटी, इसमें ये आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको इसके बारे में यही कहूँगा कि आपको भी ये वॉच खरीदना चाहिए, और फिर ये खरीदने का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और हमें लाइक और सब्सक्राइब भी करिए, क्योंकि ये सबसे अच्छी वॉच है अभी तक जो मैंने देखी। और अगले वीडियो में आप देखोगे कि सबसे 1000 रुपये के नीचे सबसे बेस्ट थिंग्स टू बाय फ्रॉम अमेज़न, वो मैं आपको अगले इसमें वीडियो में दिखाने वाला हूँ।